बढ़ता है कि जहां छत्तीसगढ़ में 29 अगस्त तक मानसून सक्रिय रहेगा। कई जिलों में इस दौरान भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। बिजली गिरने की भी इस दौरान आशंका जताई गई है। आज राजधानी रायपुर की बात करें तो दिन भर बादल छाए रहेंगे। मौसम विभाग ने लोगों को आकाशीय बिजली को लेकर सतर्क रहने की अपील की है। तो छत्तीसगढ़ में मानसून काफी सक्रिय नजर आ रहा है। लगातार बारिश का दौर जारी है और आज भी कई जिलों के लिए भारी से अति भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा जलभराव की स्थिति कई जगहों पर देखने को मिल रही है। राजधानी रायपुर में कई सड़कें पूरी तरह से जलमग्न हो चुके हैं। इसके अलावा आकाशीय बिजली गिरने की आशंका भी मौसम विभाग ने जताई है, जिसको लेकर लोगों को अलर्ट रहने को कहा गया है।